सो गाइस मे भी मुझे भावुँ मेन वाटरफॉल रोचे सेपट साइड रे तो एपटे रोड अच्छी कि ना देखा एपटे सो गाइस पूरा घंच जंगल से मैंने किंतु आगे चलते ठीक अच्छे मैंने जमी कहते कि डर के आगे जीते तो आम आगे चलिलु जिनस ये काठीटा देखिपार यहाँ हूँ झिंक जाई हम ना देख जाऊ हाई कर दियो आराम से तो हे गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बक्साइम आकाश। तो गाइस गोटे नुआ ब्लॉग रे आपण मानक स्वागत जनाऊँ मु आकाश। तो फाइनाली आज जर्नी रही जोटा कि आमर पाटहरा वाटरफॉल आ जोटा कि रोचे केन्दुझर हरिचंदनपुर पाखापाखि आपड़ जब केन्दुझर आसुँच पाखापाखि 58 किलोमीटर हो आउ हरिचंदनपुर जो डिस्टेंस रोचे तार डिस्टेंस मात्र 16 किलोमीटर आपड़ जब जाजपुर रोड साइड रू आसुँच तो पाखापाखि 78 किलोमीटर हो आपड़ जब केन्दुझर माँ घटगाँ तारिणी रू आसुँच तो पाखापाखि 31 किलोमीटर हो। तो गाइस फर्स्ट टाइम जाऊँगी से वाटरफॉल को जोटा कि रोचे पाटहरा वाटरफॉल आउ देखिए कौन केमती व्यू रोचे आउ वाटरफॉल व्यू केमती रोचे मुझे आपन सहित शेयर करी और गाइस जर्नी को ये स्टार्ट करुचु आउ गाइस वीडियो केमती लगुच कमेंट कर निश्चिंत जनइबे।
डेस्टिनेशन देला पाटहरा वाटरफॉल सो जमती कि आम पाखापाखि 50 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करके आसलु आपको जमती कि रोड रोटेशन कहली तो आपण मैंने जब आसुँच जाजपुर साइड पाखापाखि 78 किलोमीटर हो आउ केन्दुझर आसले 58 किलोमीटर आउ केन्दुझर जो हरिचंदनपुर रोचे से पाख मात्र 16 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करके आपण मैंने आसिक पहुँची पारे पाटहरा वाटरफॉल आउ फाइनाली आसिक बर्तमान जो अच्छी स्टार्टिंग पॉइंट आम से पहुँची सारूँ आउ सेपटे जावा देखा कौन केमती व्यू रोचे आपको देखा सो गाइस व्यू देखो आउ एंजॉय करंतु हेलमेट टाणी देखिए व्यू आ गोटे छोट वाटर प्रोजेक्ट करा जमती कि माने जलसेचन चाष जमी को एपट साइड केनाल रही आउट साइड व्यू देखिपे सो गाइस मे भी मु भावुँ मेन वाटरफॉल रोचे सेपट साइड रे तो एपटे रोड अच्छी कि ना देखा एपटे कौ पटे कहीं रास्ता तो फास्ट टाइम आसु रोड ही मिलूनी आमको जीवाई अरे मत लगुच रोड कौ पटे अच्छी गोटे एपटे जावा हाँ आसन देखिए आस देखा सो एपट साइड खाली केनाल जोड़ा रही केनाल गेट जोटा कि मेन रोड जोड़ा रोचे वाटरफॉल पाखक जावाई मैं भी जना नहीं ठीक से देखा जाऊ कौन हो वाटरफॉल पाक पहुँची पार्छ कि नहीं सो गाइस फाइनली से तलपटे जाइलु आउ रोड आमको ठीक से जना नहीं पुणी से रिटर्न कलु तो फाइनली बर्तमान कौन कहूँ आमको जना नहीं भल कथा हूँ आउ दुई जन पिला भी आसी जाइछन्ति मे बी पाख गाँव तो हम जदि बर्तमान आम जो टॉप रोचे टॉप को जावाई चेष्टा करुचु आउ पुणी आउथरे से एपटे जाउछन्ति तो रोड अच्छी बोली कहते तो देखा कौन होउछि एपटे तो आम आसलु एपटे जाई हेनी मुझे आउ कौपटे रास्ता कौपटे अच्छी यहाँ गोटे रास्ता देखा है यही रास्ता कि कौड़े जाए आम भी जापार सो एज फाइनाली आम डिसीजन जो ऊपर को जीवु देखिए पुणी कौन हो माने रोड ठीक से मिलूँ कि नहीं आमको जना नहीं पुणी आउ थे से रोड रे चलू माने यपटे जाकि किसी बाटर फेरी पुणी आउ थे चलू से पटे माने रोड न जाणी कि आसले ये अवस्था बे रास्ता जना पड़ू ना जाऊ भाई देखो सो एज पूरा घंच जंगल से माने किंतु आगे चलते ठीक अच्छे मैंने जमी कहते कि डर के आगे जीते तो आम आगे चलिलु खाली जंगल भितर बुलचु आम हाथ टे हाथ बढ़ू सो इस टॉप रे व्यू देखो पूरा अलग प्रकार सीन अरे सेपटे कुआड़ जीव आ रास्ता अच्छे आगे बाबा झिंक अच्छा हाँ झिंक अच्छा डेंजरस जिनस ये काठीटा देखिपार यहाँ हूँ झिंक सो जहाँ मत डर भी लगे कारण ये झिंक भी रोथे कारण एत घंच जंगल माने
भाई जाई हबो ना देखो जाऊ हाँ तो ये आम वाटरफॉल साइड रे चलचु पूरा फाइनाली लगुच आमको रोड मिलगला ओहो भाई बहुत बड़ा रिक्स करके आसिला आज नुआ रास्ता नुआ रास्ता में ओढ़े अवस्था खराब हो गलानी पूरा अरे से कौ पटे आसुँच भाई हाँ आराम से जाओ आराम से जाई हबो ना भाई की रोड रे सेठ धरिकी सेठ पात्रा पूजी बाय बाय आम अवस्था फाइनली सामने व्यू फाइनाली आम तो जाइलु पाटहरा वाटरफॉल आउ एते जोरे वर्षा है देखिए तुम बर्तमान छता धरी ब्लॉक करछि आउे छोट भाई मैंने सब आसते भोजी करने से सब देखी पारे ठीक हाई कर दियो ये देखी पार समस्ते अच्छा सेपटे भी किए जन अच्छा सब आमको टे सेफ देले देखी पारे गोटे छोट पाल मारी आम से रहीचु आ वर्षा भी कमिबार ना धरुनी आ सेठी सुजितार रोषे कर लगी पड़ा तो ऐसे देखा
ବର୍ଷା ଛାଡ଼ୁଛି କି ନାହିଁ ଆଉ ବର୍ଷା ଟିକେ କମିଗଲା ପରେ ଆମେ ଭାବୁଛୁ ଏଠୁ ବାହାରି ଯିବୁ ଆଉ ବ୍ଲଗ୍କୁ ବି ଏଣ୍ଡ କରିବି। ଆରେ ଆରାମସେ ଆସ। ଓଦା ହେଇଗଲାଣି ତମେ। ଆମ ଘରେ ଆଜି ଗାଳି ଶୁଣିବ ଭିଡ଼ିଓ ବି ମୁଁ ଅପଲୋଡ଼ କରିବି ହେଲା। ପଡ଼ିବ ଆରାମସେ।